क्या कुछ उम्र है जिस कटड़ी के पास में आप इसके खड़े हो? 2 साल 2 महीने की उम्र हो गई है। 2 साल 2 महीने की उम्र। 13 मई को जन्म लिया था इसने, ठीक है। और 4 महीने की अब ज्ञापन हो जाएगी 6 तारीख को। 4 महीने की प्रेग्नेंट है। 6 अगस्त को 4 की हो जाएगी। तो किससे प्रेग्नेंट कराया आपने? M29 से प्रेग्नेंट M29। हाँ। और खीरी है, एक बार दांत खोल करके, मुंह खोल करके एक बार दिखा दो। मैं कहूँगा ऐसी ऐसी खीरी कटड़ियाँ हरियाणा प्रदेश में बहुत कम देखने को मिलेंगी। आप देखो, एक भी दांत नहीं कर रखे, छोटा सींग है माथे पे जमता हुआ। तो काफी लाजवाब कटड़ी है। सेल करने का कोई मन वगैरह? कोई मन नहीं सर। कोई मन नहीं है। नहीं इसको ठीक है। करेंगे सेल, नहीं उसको करेंगे, नहीं इसको करेंगे। अच्छा, जो दोनों कटड़ियाँ दी हैं उनको भी सेल नहीं रखनी है, करना। बिल्कुल। और जो माँ है उसको तो किसी भी हालत में नहीं आपने देनी। सेल हाँ, नहीं करना।